सामने ट्रैक्टर उल्ट गया भज के आ जाओ ट्रैक्टर उल्ट गया बेचारे का सेवा करना आई थी नौजवान वाहिगुरू वाहिगुरू साडे अखां दे सामने बिल्कुल बेचारे का पलटिया सेव नौजवान का कोई नुकसान ना होया होवे वाहिगुरू भले करे तो देख लो ट्रैक्टर पलट गया अखां दे सामने बिल्कुल वाहिगुरू इन्ना ना पानी आ ट्रैक्टर थोड़ा जिहा तेज सीगा बाकी बापू जी ठीक ठाक निकले तो बिल्कुल साडियां अखां दे सामने जिहड़ा एक पलटिया असीं भज के आए असीं भी सेवा करन आए सी इत्थे नगर भाई बख्तौर वालों ते बापू जी बेचारे शुक्र आ निकले शुक्र आ परमात्मा दा असीं सेवा करन आए सीगे इत्थे बचत रहेगी बेचारियां दी बजुर्गां की हाँ बापू जी सीगे